अमित जी, आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है अमित जी। आप जल्दी कॉल उठा लीजिए। आप कॉल क्यों नहीं उठा रहे हैं अमित जी? आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है। प्लीज अमित जी, आप जल्दी कॉल उठा लीजिए। पिक अप द कॉल। अमित जी, आपको कोई दिल से याद करा अमित जी। आप जल्दी ही कॉल उठा लीजिए। प्लीज अमित जी, जल्दी ही कॉल उठा लीजिए। आपका कॉल कट जाएगा अमित जी। आप जल्दी 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए। जल्दी ही बात कर लीजिए, आपका कॉल कट जाएगा अमित जी। किसी अर्जेंट बात है।